गांव में अचानक आसमान काला हो गया। सबको लगा बारिश होगी, लेकिन बूंदों की जगह मछलियां गिरने लगी। बच्चे खुश होकर पकड़ने लगे, बूढ़े डर के मारे छत के नीचे छुप गए। 5 मिनट में सड़कों पर पानी नहीं, मछलियां तैर रही थी। गांव के मास्टर जी बोले, शायद समंदर की कोई आंधी इन्हें उड़ाकर लाई है। लेकिन गांव से तो समंदर सैकड़ों किलोमीटर दूर है। रहस्य आज तक नहीं सुलझा, पर लोग अब भी उस दिन को मछली वाला सोमवार कहते हैं। अगर आपके शहर में ऐसा हो तो आप क्या करेंगे?